अभी अभी में अब खबर मौत के सिरप कोल्ड ड्रिफ्ट की। पूरा देश सन्न है, हर परिवार दहशत में है और खासतौर पर छोटे छोटे बच्चों के पेरेंट्स तो बहुत खौफ में हैं। कफ सिरप ने ऐसा कहर बरपाया है कि पूरे देश में हाहाकार मचा हुआ है। कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप ने जहर बनकर अब तक 24 बच्चों की जान ले ली है। जानलेवा कफ सिरप से जुड़ी हुई इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें। कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप से 3 और बच्चों की मौत हो गई है। छिंदवाड़ा में 3 और बच्चों की जान गई है। मध्य प्रदेश में मरने वाले बच्चों की संख्या 20 तक आ गई है। 5 बच्चों की हालत इस वक्त गंभीर है, नागपुर के आईसीयू में भर्ती हैं। अब तक 9 राज्य ने कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप पर बैन लगा दिया है। मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा हाहाकार है। बच्चे काल के गाल में समा चुके हैं। सबसे ज्यादा 17 बच्चों की मौत छिंदवाड़ा में हुई है। तमिलनाडु के कांचीपुरम में बनने वाला ये सिरप अब तक 9 राज्यों में बैन हो चुका है। छिंदवाड़ा में डॉक्टर प्रवीण सोनी को पहले ही गिरफ्तार किया जा चुका है। डॉक्टर प्रवीण सोनी के ही सबसे ज्यादा बच्चों को ये सिरप चूंकि प्रिस्क्राइब की थी। खुद मध्य प्रदेश के डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ला नागपुर में हैं, तो उधर गुजरात सरकार भी एक्शन मोड में है। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश की अगर सिर्फ बात करें तो अब तक 20 बच्चों की मौत हो चुकी है। छिंदवाड़ा में सबसे ज्यादा 17 बच्चों की जान इस सिरप से गई। 5 बच्चे गंभीर रूप से बीमार हैं, किडनी फेल है, सब नागपुर में भर्ती हैं। राजस्थान में जहरीले सिरप ने अब तक 4 बच्चों की जान ले ली। सरकार ने घर घर जाकर सिरप की जांच करने और कलेक्ट करने का आदेश दिया है। जहरीले सिरप से मचे हाहाकार के बाद राज्य सरकारें एक्शन में आ गई हैं। अब तक देश के 9 राज्यों में इस दवा पर बैन लगा दिया गया है। दिल्ली, पंजाब, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, केरल। उधर इंडियन मेडिकल एसोसिएशन डॉक्टर प्रवीण की गिरफ्तारी के खिलाफ प्रदर्शन कर रहा है। उनका कहना यह है कि डॉक्टर को कैसे पता होगा कि दवा में जहर है, सारा कसूर दवा बनाने वाली कंपनी का है। उधर तमिलनाडु सरकार की जांच में चौंकाने वाले तथ्य सामने आए हैं। इस सिरप में यूज होने वाला केमिकल ग्लाइकोल 0.01% की जगह 48% से ज्यादा पाया गया है। कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप श्रीसेन फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर्स नाम की कंपनी बनाती है। इस दवा का प्रोडक्शन तमिलनाडु के कांचीपुरम में होता है। इस यूनिट की जांच करने के लिए पहुंची टीम ने जब कल यहां पर हाल जाना और देखा तो अफसर भी दंग रह गए। कंपनी में दवा बनाने के किसी भी नियम, किसी भी कायदे का पालन नहीं हो रहा था। केमिकल के ड्रम खुले में पड़े थे, कोई टेस्टिंग लैब नहीं, क्वालिटी कंट्रोल का कोई सिस्टम नहीं। आपको बता दें कि रेड के दौरान वहां पर जो चीजें मिली हैं वो आपको परेशान करेंगे। कोल्ड ड्रिफ्ट की फैक्ट्री में तमिलनाडु की टीम ने रेड की। सिरप फैक्ट्री में 39 बड़ी और 325 मेन खामियां मिली। गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस का पालन नहीं हो रहा था। फार्मा ग्रेड के बजाय इंडस्ट्रियल ग्रेड का केमिकल इस्तेमाल हो रहा था और वो भी बिना इनवॉइस के प्रोपिलीन ग्लाइकोल खरीदा गया। कीचड़, गंदगी, कीड़े मकोड़ों के माहौल में ये दवाएं तैयार हो रही थीं। कंपनी की फैक्ट्री में ड्रेनेज का सिस्टम भी मौजूद नहीं था। चूहे, कीड़े मकोड़े फैक्ट्री के अंदर घूम रहे थे और वहीं पर कफ सिरप तैयार हो रही थी। अब आपके मन में सवाल होगा कि आखिर इन कंपनियों को इस तरह की मिलावट करने की क्या जरूरत। जिस केमिकल को 0.01% मिलाने से काम चल सकता है, उसे 500 गुना मिलाने की क्या जरूरत। एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि सर्दी, खांसी, जुकाम की दवा में सॉल्वेंट के तौर पर प्रोपिलाइन ग्लाइकोल का इस्तेमाल होता है, लेकिन गड़बड़ झाला क्यों होता है ये आपको हम बताएंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जिसकी मात्रा 0.01% होनी चाहिए, उस केमिकल की मात्रा 48% थी, जिसका सीधा सीधा असर बच्चों की किडनी पर पड़ रहा है।